अस्सलाम वालेकुम जनाब। लो सर है जी ब्लैक राइस पूरा एकड़ माशाल्लाह तैयार है जी। यह सूरत हाल है जी इनकी बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह जी। पूरा फील्ड ही बहुत प्यारा जी। और इंशाल्लाह जी सीड इनका जोड़ा है 8-10 दिन तक अवेलेबल होएगा जी। इनकी हारवैसटिंग 4-5 दिन तक करांगे इंशाल्लाह। उस तो बाद इनू इंशाल्लाह खुश करांगे और उस तो बाद फिर जोड़ा है जी इनका जोड़ा फाइनल जोड़ा इंशाल्लाह दसांगे जी की प्राइस है। तुसीं सिट्टा सामने देख रहे हो जी। बहुत आउट क्लास माशाल्लाह सीड मिलेगा इंशाल्लाह।